अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इस वक्त मैं आपको एक महमूदाबाद का जो ये नाला है, जो डिफेंस व्यू से होता हुआ जो आज़म बस्ती, अख्तर कॉलोनी, आज़म टाउन, जुनेजो टाउन, मंजूर कॉलोनी, फायर ब्रिगेड ऑफिस, बलोच कॉलोनी तक जो जा रहा है, यहाँ का एक छोटा सा एक सर्वे करवा रहा हूँ मैं आपको। ये रोड बहुत बड़ा हो गया है, देखें कितना बड़ा रोड हो गया है। काफ़ी हद तक काम ख़त्म हो चुका है और ब्रिज का काम आगे मेरे को नज़र आया था, तो वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये अभी रोड पर, ये नहीं कि रोड चौड़ा तो हो गया है, लेकिन अभी रोड बनेगा, ठीक है। और ये जो आपको ग्रिलें नज़र आ रही हैं लोहे की, ये साइड में नाले के बराबर में जो दीवार खड़ी की है, इसके ऊपर जो लोहे के जो वो सरिये नज़र आ रहे हैं, तो इन सरियों के ऊपर हो सकता है छोटी सी दीवार और खड़ी की जाए, या इसको कोई बेस बना के इसका लगा दिया जाए, ताकि जो है ना ये लोग यहाँ पे जो है ना, कोई गाड़ी का कोई स्लिप होती है, कोई कुछ मसला होता है, तो अंदर नाले में ना जा गिरे। तो ये जो आपको नज़र आ रही है, ये हो सकता है छोटा सा जो है ना यहाँ पे और छोटी दीवार खड़ी की जाए। तो अब हम आपको आगे ले चलते हैं। रोड भी देखें माशाल्लाह से कितना चौड़ा हो चुका है, और ये जब बनेगा तो फिर पता चलेगा कि क्या चीज़ बनी है। और मेरे ख्याल से तो बहुत ही खूबसूरत किस्म का काम जो है ना जारी है, और ये ख़त्म करके ही दम लेंगे। FWO वालों ने ये ज़िम्मे ले लिया है कि इस काम को पाया तकमील तक पहुंचाना है हर हाल में। तो ये एक डिफेंस व्यू और अख्तर कॉलोनी के दरमियान से एक ब्रिज निकलता था, छोटा सा पुलिया बनी हुई थी। अब इसके ऊपर जो है ना काम जारी है, तो इसकी अपडेट मैं आपको देता हूँ कि यहाँ पे जो है ना ये पिलर के लिए जो होते हैं, पहले तो इसको जो है ना वो बोर किया जा रहा है। बोर करने के बाद जब ये गोल ये जो सरिये का जो बेस बनाया है, इसको जो है ना उसके अंदर डालकर फिर सीमेंट की भराई करेंगे। और ये जो जैसे ब्रिज होता है ना, ब्रिज के नीचे जो पिलर होते हैं, ये समझ लो पिलर बना रहे हैं, छोटा सा ब्रिज जो गुजरने के लिए, जो राहगीरों के लिए, जो गाड़ियाँ छोटी मोटी गाड़ियों के लिए गुजरने के लिए जो ब्रिज होता है, जो डिफेंस व्यू और अख्तर कॉलोनी को आपस में मिला रहा है। यानी कि डिफेंस व्यू से अख्तर कॉलोनी आराम से जा सकता है बंदा, और अख्तर कॉलोनी से डिफेंस व्यू कईमाबाद और मंजूर कॉलोनी महमूदाबाद साइड पे जा सकता है। तो इस ब्रिज के ऊपर जो है ना काम तेज़ी से जारी है। काफ़ी हद तक जो है ना ये सरिये जो है ना यहाँ पे गोलाई करके, गोल करके जो है ना ये पिलरों को तैयार किया जा रहा है, पिलरों के बेस को। क्योंकि ये बेस जब बनेगा, जब ये अंदर जाएगा, जो होल हो रहा है उस होल के अंदर जब ये जाएगा सरिया, तो फिर बराबर में जो है ना इसके अंदर जो है ना कंक्रीट भरा जाएगा। सीमेंट का जो कंक्रीट का बेहतरीन किस्म का जो मटेरियल होता है, वो FWO वाले जो है ना जो काम करते हैं, तो इतना जदीद किस्म का काम करते हैं। क्योंकि लाजमी बात है कि ये हमारी फ़ोर्स है, तो इस फ़ोर्स को जो है ना अपने हर इदारे के लिए जो है ना काम अच्छा करना पड़ता है, तो मजबूत करना पड़ता है। ये हमारे बॉर्डरों पे भी जो है ना यही काम करते हैं, तो बड़े बड़े ब्रिज बनाते हैं ताकि आने जाने में कोई दुश्वारी ना हो। तो इसलिए जो है ना ये एरियाज़ के अंदर, इलाकों के अंदर, शहरों के अंदर भी जो है ना यही जो है ना काम करते हैं, और काफ़ी मजबूत काम करते हैं। तो इस वजह से जो है ना ये इस किस्म के काम जो है ना इनसे ही करवाना चाहिए, क्योंकि इन्हीं को जो है ना ये बेहतरीन काम करने के लिए जो है ना मशहूर हैं। FWO का एक लोगो है, मारखोर का एक लोगो है। मारखोर का मतलब पता है ना कितना मजबूत है उसका सींग, और वो कितना मजबूत जानवर है मारखोर। तो ये उसका लोगो है FWO का। बेहतरीन किस्म का काम करते हैं। चलें थोड़ा सा देखते हैं कि क्या काम हो रहा है और किस पोजीशन पे काम हो रहा है। बाकी वीडियो आप देखें और मुझे इजाज़त दीजिए। दुआओं में याद रखना। एक छोटी सी अपडेट आपके लिए लाया था। महमूदाबाद के जो कयूमाबाद के पास जो डिफेंस व्यू और अख्तर कॉलोनी का जो नाला है, उसको आपस में मिलाने के लिए जिस ब्रिज पे काम हो रहा है, मैं उस ब्रिज के ऊपर जो है ना आपको ये सारी तफसीलात दे रहा हूँ। उम्मीद है कि ये छोटी सी अपडेट आपको पसंद आई होगी। इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।
हट जा, आप थोड़ा सा इधर हो जाना, थोड़ा सा इधर हो जाओ और उधर हो जाओ, रास्ता तो मुझे यहाँ से गुजरने का। की तस्वीरें निकाल रहे हो। अच्छा अच्छा, तो चला